जादुई लड़की के सामने अजीब किस्म की ऊर्जा होती है। यह ऊर्जा अचानक एक लड़के में बदल जाती है। दरअसल ये वही लड़का होता है जिसे इस लड़की ने कुछ समय पहले अपने घर के बाहर देखा था। एम्बुलेंस से कुछ लोग इस लड़की की डेड बॉडी घर लेकर जा रहे थे क्योंकि यह मर चुका था। लड़की हैरान होकर लड़के से पूछती है कि तुम तो मर गए थे, तुम यहाँ पर कैसे आ गए? लड़का बोलता है कि मैं अभी भी मरा हुआ हूँ और मेरी डेड बॉडी घर पर ही रखी हुई है, लेकिन मुझे पुनर्जन्म चाहिए। इसके बाद लड़की अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करके इस लड़की को वापस जिंदा कर देती है। तभी लड़का अपनी बॉडी में अपने आप को महसूस करता है, जिसके बाद यह वापस इस लड़की के पास आकर कहता है कि अब मुझे जो करना है वह मैं कर लूंगा। दोस्तों, कहानी का अगला भाग देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करो।